आज हम मेदू वड़ा बनाने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। पाव किलो उड़द दाल भिगा के रखी थी 2 घंटे के लिए। यह हमने पीस लिया। अभी ये नारियल का टुकड़ा ये बैटर में डाल देंगे। अभी ये अदरक का पेस्ट डाल देंगे। अभी रवा 1 वाटी वो भी डाल देंगे। 1 प्याज काट के रखा था वो भी डाल देंगे। अभी ये आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अभी 1 चम्मच नमक डाल देंगे। 1 चम्मच नमक डाल देंगे। ये 1 चम्मच जीरा डाल देंगे। गैस ऑन करके उसमें तेल 1 वाटी डालेंगे। बैटर लेने से पहले हम थोड़ा हमारा हाथ में पानी ले लेंगे ताकि हमारा हाथ में बैटर चिपके ना। अभी हम मेदू वड़ा को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। मेदू वड़ा सर्व करने के लिए रेडी है। आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और ढेर सारा वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए।